अस्सलामुअलैकुम। आज रेसिपी मैं अपने प्यारे प्यारे बहन भाइयों के साथ शेयर कर रही हूँ। सर्दियों के हवाले से एक बहुत ज़बरदस्त रेसिपी। बदलते हुए मौसम में ज़ुकाम, खांसी, नज़ला ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, जिसकी वजह से स्पेशली छोटे बच्चे ज़्यादा इस बीमारी का शिकार होते हैं। जैसे ही मौसम बदलता है जिस्म टूटने को आता है। इससे बचने के लिए एक बहुत ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ अपने बहन भाइयों के लिए। इसको बना के एक दफ़ा रख ले तो पूरी सर्दियों के लिए ये काफ़ी है। तो चले जी हम इसको बनाना शुरू करते अल्लाह का नाम लेकर। इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, काली इलायची ली है 5-6, ब्लैक इलायची ली है, दालचीनी ली है। ये सारी चीज़ें पहले धो के रख लें। अच्छा जी, और ये काली मिर्च मैं थोड़ी सी ले रही हूँ क्योंकि मुझे मिर्ची ज़्यादा नहीं चाय में अच्छी लग रही होती है, तो सिर्फ बस मैं चंद दाने ले रही। अगर आप लोगों को मसाला ज़्यादा तेज़ करना है तो काली मिर्ची की मिकदार इससे डबल कर लें। 1 चम्मच भर के मैंने सौंफ ले लिया है। ये 10-12 मैंने सब्ज़ इलायची ले ली है और 10-12 दाने जो है ना लौंग के हैं। और उसके बाद स्पेशल जो चीज़ है ये मलट्टी है। एक चीज़ इसमें मिस है जो कि मेरे पास अभी नहीं थी, तो इसलिए मैं वो साथ शामिल नहीं कर रही हूँ। इंशाल्लाह बाद में वो मैं इसमें पीस के डाल लूँगी। पर आप लोगों को मैं बता दूँ कि इसमें खुश्क जो अदरक होती है, सूंठी जिसको कहते हैं, या तो वो डाल दे, वो नहीं है तो खुश्क अदरक जो होती है वो भी जाएगी। उसमें तकरीबन एक इतना टुकड़ा जाएगा, उसमें इतना ही खुश्क अदरक का। वो अभी मेरे पास नहीं है, तो वो भी इसमें लाजमी पीस के रखना है। अगर खुश्क अदरक नहीं पीसना चाहते तो फिर इसकी जगह ना, जब हम ये सारी चीज़ों का मसाला बना लेंगे तो फिर हम ना जो है ना ताज़े अदरक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसका मसाला बनाएंगे, फिर उसके बाद मैं बताऊंगी कि इसको कितने मिकदार में लेना है और किस तरह लेना है। अब हमने क्या करना है कि ये सारी ये चीज़ें हमने इसमें डाल के किसी भी फ्राई पैन में, किसी बर्तन में डाल दें। मैं आज ज़रा कम मिकदार में बना रही। आप लोगों ने अगर पूरी सर्दियों के लिए स्टोर करना है तो फिर जितनी चीज़ें मैंने बताई है ये सारी चीज़ें बराबर मिकदार में लेनी होती है। जितनी ज़्यादा मिकदार में लोगे उतने ज़्यादा आप लोगों का ये पाउडर बनेगा। अब हमने क्या करना है, ये जो काली इलायची है इसका हमने सिर्फ और सिर्फ बीज इस्तेमाल करना है। ये बीज हम डालेंगे इसमें, और ये जो ऊपर वाला छिलका है ये हमने इस्तेमाल नहीं करना। इसको हम साइड पे रख लेंगे। ये नेक्स्ट टाइम हमारे किसी न किसी काम में इस्तेमाल हो जाएगा। कुछ इलायची सख्त होती हैं, खोलने में ज़रा मुश्किल होता है, तो फिर अगर कोई सख्त हो नहीं खुल रहा है तो फिर आप नरम सी ले लें उसकी जगह। ये बीज देखिए, हम सिर्फ और सिर्फ इसके बीज का इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके छिलके का हम इस्तेमाल नहीं कर रहे। ये चाय होटलों में भी मिलती है, मसाला चाय के नाम से। वहाँ पर तो 1 कप बहुत ज़्यादा महंगा दे रहे होते हैं, पर ये मसाला एक दफ़ा बना के रख ले पूरी सर्दियों के लिए। ये मुख्तलिफ गले की जो बीमारियाँ हैं तो इससे बचे रहेंगे। स्पेशली जो मलट्टी है, मलट्टी का तो आप लोगों को पता है कि गले में अगर दर्द और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो और कुछ भी अवेलेबल ना हो दवाई वगैरह, तो सिर्फ मलट्टी को मुंह में रख ले थोड़ा सा, उससे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, और इसके कावे से भी। तो ये सारी चीज़ें बड़ी ज़बरदस्त है गले के लिए, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, इन सब चीज़ों के लिए। ये एक इलायची सख्त है, इसकी जगह मैं एक और इलायची का इस्तेमाल करूँगी। ये देखिए ये खुल नहीं रहा है, तो जो नहीं टूट रहा हो ना तो उसकी जगह ना चेंज करके कोई दूसरा ले ले। बाकी बिल्कुल आराम से खुल गए थे। अब हम ना चूल्हा ऑन करेंगे। ये देखिए चूल्हा ऑन कर दिया। अब हम इसको हल्का सा फ्राई करेंगे, रोस्ट करेंगे। सॉरी, फ्राई नहीं, रोस्ट करेंगे। चूल्हा ज़रा कम रख लेंगे क्योंकि सौंफ बहुत जल्दी ब्राउन हो जाते हैं। इससे बड़ी ज़बरदस्त खुशबू आती है। जब थोड़ा सा हम इसको रोस्ट कर लेंगे तो इसकी खुशबू बड़ी ज़बरदस्त हो जाती है। रोस्ट करते हुए बड़ी ज़बरदस्त सी खुशबू आनी शुरू हो जाती है इससे। ज़्यादा मिकदार में एक ही दफ़ा बना के रख ले, मैं तो बनाती रहती हूँ, तो एक दफ़ा ये पाउडर जब बन जाता है तो बस पूरी सर्दियों के लिए बेहतरीन एक फार्मूला तैयार हो जाता है। बाज़ार के जो शानदेही है इस तरह की मुख्तलिफ़ चीज़ों से जान छूट जाती है।
तो इंशाल्लाह फ़ायदा भी इससे होगा और बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। सिर्फ ये नहीं कि फ़ायदा होता है, बहुत जल्दी होता है। 1 मिनट हमने इसको रोस्ट कर दिया, अब हम इसको निकालेंगे। अब हमने क्या करना है, क्योंकि किसी भी जार में अगर इसको पीसेंगे तो ये जो मलट्टी होती है ना, ये सख्त होती हैं, तो इसीलिए इसको हम क्या करेंगे कि इसको हम इसमें थोड़ा सा मोटा मोटा कूट लेंगे। उसके बाद दूसरे में डाल के जार में जिस चीज़ में भी पीसना, फिर हम इसको उसमें डाल देंगे। अभी थोड़ा सा हम इसमें पीस लेंगे, इसी तरह मोटा मोटा कूट लेंगे। ये देखिए काफ़ी हद तक ना ये स्टिक इसकी नरम हो गई। उसके बाद इसके इसी तरह छोटे छोटे ना तार कर देने, ताकि जार जिस जार में भी इसको पीसे वो ख़राब ना हो। इसके इसी तरह छोटे छोटे, ये देखिए जितने ये बाहर हो सके ना इसके, ये अलग अलग कर दे इसी तरह। इससे ज़्यादा भी अगर कर सकते तो पीस जार में डालने से पहले, जिसमें भी ब्लेंडर वगैरह में जिसमें भी इसको पीसना हो, तो पहले ना इसको इसी तरह कर दें। इसी तरह मैं इसमें डाल दूंगी। और बाकी भी ये जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बाकी भी ये जो दारचीनी है तोड़ के डाल देंगे ज़रा। अब इसका पाउडर बनाते हैं, पाउडर बना के लाती हूँ मैं। इस तरह हमने ये पीस लिया, बिल्कुल पाउडर फॉर्म में ये बन गया। अब हम इसको किसी चीज़ में निकाल लेते हैं कि ये देखिए थोड़े से मसाले से भी इतना ज़्यादा ये बन गया। तकरीबन 1 महीने के लिए तो ये काफ़ी है, आराम से चल जाएगा। बस नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले की खराश, इन चीज़ों से बचना है तो ये लाजमी बना के रखना है। तो चलिए जी अब इसका इस्तेमाल करते हैं। पहले हम बनाएंगे चाय, फिर मैं बताती हूँ कि कितने मिकदार में हमने 1 कप के लिए इसको लेना है और इस्तेमाल करना है। ऊपर मैंने चाय रख दी है 2 कप के बराबर तकरीबन। तो अभी मैंने इसमें ये मसाला पाउडर नहीं डाला पहले। अब हम इंतज़ार करेंगे कि चाय में उबाला आ जाए। चाय में चीनी पत्ती अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डालें। ज़्यादा पत्ती यूज़ करना चाहते हो तो ज़्यादा डाल ले, कम इस्तेमाल करना चाहते हो तो कम डाल ले। लेकिन ये है कि इस मसाले को सिर्फ़ और सिर्फ चाय में नहीं, इसको क्या कहते हैं, ब्लैक टी में भी यूज़ कर सकते, ग्रीन में भी यूज़ कर सकते, आम रूटीन में हम ये जिस तरह घर में चाय बनाते इसमें भी इस्तेमाल कर सकते। ये अपनी मर्ज़ी है। तो अब पहले हम चाय के उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। उसके बाद मैं बताती हूँ कि 1 कप में हमने ये कितने मिकदार में लेना है, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा भी कोई चीज़ अगर हम खाएँ तो वो भी नुकसानदेह होती है। हर चीज़ की कोई ना कोई मिकदार मुकर्रर होती है। चाय में उबाला आ गया। अब 2 कप में इसने इतना जाना है, ठीक है। यानी अगर चुटकियों में बात करें तो ये देखिए 1 चुटकी उठा के 1 चुटकी रह गई। यानी 1 कप में हमने 1 चुटकी डालना है। ये मसाला पाउडर जो हमने बनाया ना, ये डालना है 1। और इसमें हमने जो उबाले दिलवानी है 2-3 उबालों से ज़्यादा हमने इसको नहीं उबालना, ठीक है। 2-3 उबाले आ जाए ज़रा सही से, तो फिर इसको हम कप में निकालेंगे इंशाल्लाह। बस चीनी पत्ती, दूध शूध ये तो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम ज़्यादा हो सकता है भाई। इसकी खुशबू इतनी ज़बरदस्त होती है, आप यकीन जानिए कि एक दफ़ा बनाएंगे तो गला ना भी हो ख़राब तो आप लोगों का दिल करेगा। सर्दियों में तो वैसे ही चाय पीने को दिल कर रहा होता है कि भाई चले जी मसाला चाय बना के पीते हैं। सर्दियों की तो ये स्पेशल सौगात है। 2-3 उबाले आ गए। अब हम चूल्हा बंद कर देंगे, कप में निकालते हैं चाय को। जी माशाल्लाह, तो मसाला चाय बिल्कुल रेडी है। ये देखिए जी, इसी पे मैं आज की वीडियो ख़त्म कर रही हूँ। अगर मेरे बहन भाइयों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।